हेलो एवरीवन, आज लेकर आए हैं सर्दी, खांसी, नज़ला, जुखाम, छाती में जमे हुए बलगम का होममेड रेमेडी। इस रेमेडी से अपने कितनी भी पुराने खांसी, सर्दी, जुखाम, नज़ला को ठीक कर सकते हैं। सिर्फ नींबू में एक ही चीज़ मिलाने से पुराने खांसी, सर्दी, जुखाम, नज़ला आपके ठीक हो जाएंगे सिर्फ 1 घंटे के अंदर। तो यहाँ पे हम इस तरह से नींबू से होम रेमेडी किस तरह बना के तैयार करेंगे, वीडियो हम आगे देखते हैं। तो यहाँ पे रेमेडी बनाने के लिए हमें लेना है इस तरह से काली मिर्च। काली मिर्च की तासीर बहुत ही गर्म होती है, आप लोग को पता ही होगा। ये सर्दी, खांसी, जुखाम, नज़ला के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो यहाँ पे हमें 4 से 5 इस तरह से काले मिर्च लेना है। ध्यान रहे आपको वीडियो को इन तक देखना है। जो भी चीज़ मैं इस रेमेडी में यूज कर रही हूँ सेम इसी तरह से इस रेमेडी को आप लोग को बना के तैयार करना है। इसके साथ हमें लेना है इस तरह से फूल वाली लौंग। तो यहाँ पे ध्यान रहे आपको इसी तरह से फूल वाली लौंग लेना है। तो यहाँ पे मैं एक ही लौंग इस तरह से लूँगी। तो यहाँ पे ये बड़ी वाली लौंग लिया, अगर छोटी वाली लौंग है तो यहाँ पे आप लोग 2 लौंग लेना है, अगर बड़ी लौंग है तो यहाँ पे 1 लौंग लेना है। यहाँ पे हमें लेना है इस तरह से अजवाइन। तो यहाँ पे 1 छोटा चम्मच हमें इस तरह से अजवाइन लेना। यहाँ पे हमें तीनों चीज़ का पाउडर बना लेना है। आप कूट कर ले सकते हैं या इसका पाउडर बनाकर ले सकते हैं। तो चलिए इसका हम पाउडर बनाकर ले लेते हैं। देखिए यहाँ पे हमें इस तरह से इसका ये फाइन पाउडर बना के तैयार कर लेना है। तो इसे आप लोग खलबट्टे में इस तरह से पीस सकते हैं या सिलबट्टे में या मिक्सी में, किसी भी चीज़ में आप लोग इस तरह से पाउडर बना किसी चीज़ में आप लोग पाउडर बना के ले सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इस तरह से मैंने बारीक पाउडर इसका बना लिया है। अब यहाँ पे हमें लेना है इस तरह से काला नमक। तो ध्यान रहे यहाँ पे हमें काला ही नमक लेना है, सफ़ेद वाला नमक नहीं लेना है। सभी चीज़ को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो बहुत ही बढ़िया यह रेमेडी बन के तैयार हो रही है। बच्चे बड़े सभी इसको पसंद से खा सकेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने सभी चीज़ को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पे हमें लेना है इस तरह से आधा नींबू और इसका बीज हमें निकाल देना है। उसके बाद इस तरह से हमें लेना है ये फॉक वाला स्पून से हमें इस तरह से नींबू में इस तरह से होल कर देना है। ये देखिए इस तरह से अगर हम होल कर देंगे तो अच्छे से इसमें होल हो जाता है। अब ये जो मैंने ये रेमेडी बना के रखा है, इस रेमेडी को हमें इसमें नींबू में लगाना है। तो ये देखिए अच्छे से हमें पूरे नींबू में इसे लगा लेना है बनाए हुए रेमेडी को। ये देखिए बहुत ही बढ़िया रेमेडी बनके रेडी हो रही है। अगर आप लोग मार्केट से दवा, सिरप, बहुत चीज़ करके इलाज थक गए हैं और आपकी खांसी, सर्दी, जुखाम, नज़ला बिल्कुल ठीक नहीं हो रहा है, परेशान हो गए हैं, इस रेमेडी से आप लोग 1 दिन में खांसी, सर्दी, जुखाम, नज़ला, छाती में जमा हुआ बलगम को ठीक कर सकते हैं। बहुत ही यह पावरफुल रेमेडी बनके तैयार हो रही है। अब इस तरह से हमें अच्छे से पूरे रेमेडी को इसमें लगा लेना है। यहाँ पे हमें फॉक वाला इस तरह से चम्मच लेना है और इस तरह से हमें प्रेस करते हुए अच्छे से इसे हमें अंदर तक लगा देना है। जितना इसमें लग सकता है उतना यहाँ पे आपको नींबू में अच्छे से इस रेमेडी को अंदर तक लगा देना है। यहाँ पे मैंने अच्छे से नींबू में रेमेडी को अंदर तक लगा दिया है। अब इस नींबू को आगे क्या करना है चलिए हम देखते हैं। यहाँ पे हमें गैस को इस तरह से मीडियम फ्लेम पे इसे ऑन कर लेना है और इस पे रख देना है एक इस तरह से मिट्टी का दिया। तो ध्यान रहे यहाँ पे मिट्टी के दिया को अच्छे से धुल लेना है। अब इस मिट्टी के दिया को हमें अच्छे से गर्म करना है और इस तरह से नींबू को हमें इसके अंदर ऐड कर देना है और इस तरह से थोड़ा हाई फ्लेम हमें करना है और नींबू को दिए में अच्छे से हमें इसे गर्म करना है, यानी कि अच्छे से इसे हमें कुक कर लेना है। तो चलिए इसे हम इस तरह से हाई लो फ्लेम के बीच में रखकर इसे मिट्टी के दिए में अच्छे से हम गर्म कर लेते हैं। तो ये देखिए इस तरह से ये गर्म हो जाएगा। तो इसी तरह से हमें हाई लो फ्लेम के बीच में इसे गर्म करना है ताकि अंदर तक ये नींबू पक जाए। इस तरह से नींबू हमारा अंदर तक अच्छे से ये पक जाएगा। जो इसमें रेमेडी लगी है वो अंदर तक अच्छे से जा पाएगी। तो इस तरह से हाई लो फ्लेम के बीच में हमें नींबू को अच्छे से
गर्म करना है। तो चलिए इसे हम अच्छे से हाई लो फ्लेम के बीच में गर्म कर लेते हैं। यहाँ पे ये नींबू अच्छे से ये पक गया है। अब गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे और इसे हम नीचे उतार लेते हैं ठंडा होने के लिए। यहाँ पे मैंने दिया को इस तरह से इसे नीचे रख दिया है। ये हल्का सा ठंडा हो गया है। इतना ये ठंडा होना चाहिए कि इसे हम हाथ से छू सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे इसे हम हाथ से छू सकते हैं। अब हम यहाँ पे लेंगे इस तरह से एक कटोरी, और कटोरी में हमें इस तरह से नींबू का जूस इस तरह से निचोड़ देना है। हल्का ये गुनगुना रहे तभी हमें इस तरह से इसका जूस निकाल देना है। दबा करके इसका सारा जूस हम निकाल लेते हैं। आधा नींबू में ये 2 बार का इस तरह से रेमेडी बन के ये तैयार हो गया है। इसे 2 बार आप लोग ले सकते हैं दिन में। तो दिन में इस तरह से इस रेमेडी को 2 बार यूज करना है। अगर ज़्यादा आप लोग बनाना चाहते हैं तो ज़्यादा बना सकते हैं, इसे कम बनाना चाहते हैं तो कम बना सकते हैं। इस रेमेडी को मैंने 2 बार के लिए बनाया है, तो 2 बार इस तरह से आप लोग इस रेमेडी को ले सकते हैं। कितना भी पुराना सर्दी, खांसी, जुखाम, नज़ला, छाती में जमा हुआ बलगम बिल्कुल एकदम से अच्छे से ठीक हो जाएगी। आप लोगों ने देखा होगा कभी कभी इतनी पुरानी खांसी किसी को हो जाती है, इतना अजीब तरह से खांसी आती है कि सुनने में बहुत ही ख़राब लगता है। ऐसे अपने घर पे इस होम रेमेडी को बना करके पुराने से पुराने सर्दी, खांसी, जुखाम, नज़ला को आप लोग ठीक कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड यह होम रेमेडी आप लोग को पसंद आई होगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कीजिएगा, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ऐसे ही न्यू टिप्स के साथ हम फिर मिलते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।